इसीलिए सियाचिन ग्लेशियर को धरती का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र कहा जाता है। यहाँ सिर्फ बर्फ ही नहीं है, बल्कि और भी बहुत कुछ है। हिमालय में स्थित सियाचिन ग्लेशियर लगभग 76 किलोमीटर लंबा है, जो इसे ध्रुवों के बाहर दुनिया के सबसे बड़े ग्लेशियरों में से एक बनाता है। तापमान -50 डिग्री सेल्सियस तक गिर सकता है। सैनिक साल भर यहाँ रहते और काम करते हैं, हमारी सीमाओं की रक्षा के लिए कड़ी परिस्थितियों का सामना करते हैं। सियाचिन जैसी रहस्यमय और चुनौतीपूर्ण जगहें धरती पर कुछ ही हैं। अब आपको भारत के सबसे अच्छे रहस्यों में से एक पता चल गया है।